हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मेरा नाम सौरभ है। आप देख रहे हैं मिनी ब्लॉग पर मेरा वीडियो। आज मैं धान की पौध भरने जा रहा हूँ। देख सकते हो आ चुके हैं और धान की पौध भरने में बस थोड़ा ही टाइम लगेगा। और यह देखो थोड़ी रह गई है, यहाँ पर ऊंचा है इसलिए नहीं भर पाई है। और मैं धान की पौध भर रहा था तभी देखा कि ट्रैक्टर ट्राली रच चुकी है। चलो आपको ले चलते हैं वहाँ पर। आप पहले सुंदर नज़ारा देखो कितना अच्छा है और कमेंट में ज़रूर बताना कैसा लगा। चलो चलते हैं, बस पहुँचने ही वाले हैं। और आप लोग देख सकते हो ट्रैक्टर के पास पहुंच चुका हूँ। नहीं, बस थोड़ी दूर रह गया है और देख सकते हो पहुंच चुका हूँ। और ट्रैक्टर के नीचे जो मेड़ होती है उसको काटा जा रहा है, इससे आसानी से चढ़ जाए। लेकिन वो ट्रैक्टर वाले कोशिश कर रहे हैं, देख सकते हो चढ़ जाए कि नहीं। लेकिन कोशिश तो जारी है, चढ़ने वाला है, बस चढ़ चुका है। देख सकते हो बस चढ़ गया है। अगर नहीं चढ़ता तो दूसरा ट्रैक्टर मंगाना पड़ता, लेकिन नहीं, चढ़ा दिया। और ऐसी वीडियो देखने के लिए मुझे सब्सक्राइब कर लो। धन्यवाद। सब्सक्राइब प्लीज़, कमेंट।